अक्सर आपने देखा होगा कि मंदिरों के अंदर बड़ी बड़ी घंटियां लगाई जाती हैं। आखिर ये घंटियां क्यों लगाई जाती है, इसका साइंटिफिक रीजन क्या है, आइए जानते हैं। हिंदू धर्म में पूजा की घंटी का बहुत महत्व होता है। वैज्ञानिक तथ्य यह है कि मंदिर या किसी अर्चना स्थल पर पूजा की घंटी या शंख बजाने से वातावरण कीटाणु मुक्त और पवित्र होता है, साथ ही सकारात्मक शक्तियों से परिपूर्ण होता है। चिकित्सा विज्ञान के अनुसार ऐसा माना जाता है कि शंख या घंटी की ध्वनि से व्यक्ति के मन, मस्तिष्क और शरीर को ऊर्जा प्राप्त होती है। इसलिए मंदिरों में घंटी सामान्यतः लगाई जाती है। अगर वीडियो अच्छा लगा है, चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो।